हेलो फ्रेंड, वेलकम टू जीके ऑनलाइन टेस्ट। आज का वीडियो में दोस्तों खोज से संबंधित 23 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो आप दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। ये सब क्वेश्चन दोस्तों हर एक एग्जाम में एक न एक जरूर पूछ लेता है। तो चलिए देरी न करते हुए स्टार्ट करते हैं। ये रहा पहला प्रश्न। फोटोग्राफी यानी फिल्म में खोज किसने किए हैं? तो इसका सही आंसर होगा जॉन कार्बट। और इसका खोज दोस्तों 1888 ईस्वी में इन्होंने किए थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। फोटोग्राफी जो कि धातु में दोस्तों खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर होगा जे निप्से। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। डायोड बल्ब की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों फ्लेमिंग। डायोड बल्ब का खोज फ्लेमिंग ने किए थे। फ्लेमिंग दोस्तों लिखा गया है, हालांकि यहाँ पे फ्लेमिंग होगा। अगला क्वेश्चन ये रहा। क्वांटम सिद्धांत की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों मैक्स प्लांक। क्वांटम सिद्धांत का खोज मैक्स प्लांक ने किए थे। अगला क्वेश्चन ये रहा। फोटोग्राफी यानी कागज में किसने खोज किए थे? तो इसका सही आंसर होगा डब्ल्यू फॉक्स टालबोट। डब्ल्यू फॉक्स टालबोट ने फोटोग्राफी का खोज किए थे, जो कि कागज पर फोटोग्राफी होता है उसका। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। ट्रायोड बल्ब की खोज किसने किए हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों डॉक्टर लिली फॉरेस्ट। अगला क्वेश्चन ये रहा दोस्तों। विद्युत आकर्षण के नियम की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कूलाम। विद्युत अपघटन के नियम की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों फैराडे। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की है? तो इसका आंसर है दोस्तों माइकल फैराडे। परमाणु की खोज किसने की है? ये आसान क्वेश्चन है दोस्तों, ये तो हर कोई जान रहे होंगे आप लोग। इसका सही आंसर होगा जॉन डाल्टन। रमन प्रभाव की खोज किसने की है? तो इसका दोस्तों उन्हीं से जुड़ा हुआ है सीवी रमन। तैरने के नियम की खोज किसने की है? ये भी दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन है, जो कि आर्किमिडीज ने किए थे। अगला क्वेश्चन ये रहा दोस्तों। नाभिकीय रिएक्टर की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों एनरिको फर्मी। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। रेडियम की खोज किसने किया है? तो इसका राइट आंसर होगा मैडम क्यूरी। सापेक्षता का सिद्धांत की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों आइंस्टीन। आवर्त सारणी की खोज किसने की है? तो आवर्त सारणी की खोज दोस्तों मेंडलीफ ने किए हैं। परमाणु संरचना की खोज किसने किया है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों नील बोर और रदरफोर्ड ने। दोनों मिल के दोस्तों परमाणु संरचना की खोज किए थे। अगला क्वेश्चन ये रहा दोस्तों। एक्स रे की खोज किसने की है? तो एक्स रे की खोज दोस्तों विल्हेम रोएंटगन ने किए थे, जो कि अभी सभी डॉक्टर के लिए आसान हो गया है दोस्तों कि अंदर क्या चीज हुआ है। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों अल्बर्ट आइंस्टीन। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। तपायनिक उत्सर्जन की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों एडिसन। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। रेडियो एक्टिवता की खोज किसने किया है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों हेनरी बैक्यूरेल। अगला क्वेश्चन ये है दोस्तों। गति विषयक नियम की खोज किसने किया है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों न्यूटन। अगला क्वेश्चन ये रहा दोस्तों। विद्युत प्रतिरोध के नियम की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों जे एस ओम। और आज का सबसे लास्ट क्वेश्चन ये रहा दोस्तों। बेतार का तार की खोज किसने की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों मार्कोनी। अगर दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।